हेलो गाइस, टेक्निकल सोल्यूशन में आपका स्वागत है। आज मैं आप लोगों के लिए सीमेक्स का होम थिएटर लाया हूं, जो कि टावर होम थिएटर है। तो आइए करेंगे इसको अनबॉक्स और फिर मैं आप लोग को इसे बजा कर दिखाऊंगा कि कैसा बजता है। तो चलिए पहले कर लेते हैं इसको फटाफट अनबॉक्स। दोस्तों, जैसा कि आप लोगों ने देख लिया ही है कि ये कैसा बज रहा था। दोस्तों, इसकी साउंड क्वालिटी बहुत ही अच्छी है और बेस भी बहुत अच्छा है। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मैं ऐसे ही नए नए वीडियोस हमेशा अपने चैनल पे डालता रहता हूँ। और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।